Hello everyone, I'm Kanika and from today we are going to start with very first chapter of class 11, The Living World. So the chapter The Living World is classified into four major topics, and these are characteristic of living organism, diversity in the living world, taxonomic categories and taxonomic aids. Har major topic ke under mein kuch subtopics hain, like कैरेक्टरिस्टिक ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म में हम फाइव कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ेंगे एंड दीज कैरेक्टरिस्टिक्स आर सेल्यूलर स्ट्रक्चर, मेटाबॉलिज्म, ग्रोथ, रिप्रोडक्शन एंड कॉन्शियसनेस. ईच टॉपिक इज गोइंग टू बी डिस्कस्ड इन डिटेल. और यहीं पे आपका फ्रेम होता है नीट का पहला क्वेश्चन, वो क्या होगा, दैट इज गोइंग टू बी डिस्कस्ड फर्दर. Then the second topic is diversity in the living world. इसमें हम डिस्कस करेंगे biodiversity. As we know, diverse group of plants and animals हैं हमारे biosphere में, और इनकी study के लिए हमारे जो taxonomists हैं, हमारे जो biologists हैं, उन्होंने कुछ rules and principles बनाए, right? So that the study of these organisms become easy. So we'll be discussing taxonomy and biodiversity under the topic diversity in the living world. Then we'll discuss taxonomic categories. Study के लिए कुछ categories बनाई गई, वो क्या है, how many obligate categories are there, और उन्हें किस hierarchy में, उन्हें किस order में arrange किया गया, ascending order क्या है, descending order क्या है, which hierarchy में किसको सबसे ऊपर position दिया है और किसे सबसे नीचे position दिया है. All these things are going to be discussed under the topic taxonomic categories. Last में हमारे जो taxonomist हैं, हमारे जो biologist हैं, उन्होंने हमें कुछ aids provide किए हैं, हमें कुछ sources provide किए हैं, so that the study of organism becomes easy. So herbarium, museum, botanical garden, zoological park, flora, manuals, catalogs and taxonomic key. All these taxonomic aids are going to help us study the classification of organisms. किसी भी चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले उसका एक फ्रेमवर्क हमारे पास होना चाहिए, that what all categories we are going to read, what all topics, subtopics क्या होंगे. अगर आपके पास ऐसा फ्रेमवर्क है so it will help you understand the chapter well. So class, before discussing the characteristics of living organism, let's understand an important term, that is the defining feature. Just now I told you ki this part of the chapter is very important kyunki yahan pe frame hota hai ek bahut important question, aur wo question hai which among the following characteristics are said to be defining. Yani aapse pucha jata hai कि इन पांच कैरेक्टरिस्टिक्स में से वो कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स है जिन्हें हमने डिफाइनिंग बोला है, और वो कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स है जिन्हें हमें नॉन डिफाइनिंग है. तो इन ऑर्डर टू डिस्कस दैट, लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट आर द क्राइटेरिया फॉर अ कैरेक्टरिस्टिक टू बी डिफाइनिंग. एक कैरेक्टरिस्टिक को डिफाइनिंग होने के लिए दो क्राइटेरिया फॉलो करने हैं. पहला, इट शुड बी सीन यूनिवर्सली इन ऑल लिविंग. जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनमें ये कैरेक्टरिस्टिक प्रेजेंट होना चाहिए विदाउट एक्सेप्शन. और दूसरा क्राइटेरिया है दैट इट शुड नॉट बी सीन इन नॉन लिविंग. अगर कैरेक्टरिस्टिक इन दोनों क्राइटेरिया को फॉलो करता है, राइट, इट बिकम्स अ डिफाइनिंग फीचर, एंड इफ नॉट इट बिकम्स नॉन डिफाइनिंग. एट द एंड ऑफ द टॉपिक जब हम कैरेक्टरिस्टिक ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म ये सारे के सारे कैरेक्टरिस्टिक डिस्कस कर लेंगे, we will be able to conclude which among are defining or which are non-defining. So let's get started with the very first characteristic, that is cellular structure. So class, as we know that cell is said to be the basic unit of life, right? और ये जो cells हैं ये aggregate करते हैं, ये tissues बनाते हैं, ये tissues aggregate करेंगे organ बनाएंगे. Organs, they are going to form organ system, and this organ system becomes an important part of an organism. इसीलिए cell को कहा structural unit of life. यानी कि एक पूरा organism के लिए आपने देखा कि कैसे cell aggregate हुए, tissues बनाए, organ बने, and finally
ऑर्गन सिस्टम से बन गया हमारा पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म। अब इस ऑर्गेनिज्म के अंदर राइट वट एवर एक्टिविटीज आर करिंग इन दिस ऑर्गेनिज्म इज गोइंग टू बी द सम टोटल एक्टिविटीज अकरिंग इन द सेल। इस ऑर्गेनिज्म ने जो भी फंक्शंस परफॉर्म किए हैं वो एक्चुअली किसकी वजह से हो रहे हैं, इट इज द सम टोटल एक्टिविटीज अकरिंग इन द सेल। इसीलिए सेल को स्ट्रक्चरल यूनिट भी बोला है और सेल को फंक्शनल यूनिट भी बोला है, राइट। सेल इज द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ और जो भी एक्टिविटीज ऑर्गेनिज्म में परफॉर्म हो रही है इट इज द सम टोटल ऑफ एक्टिविटीज अकरिंग इन द सेल। नाउ सेल्यूलर स्ट्रक्चर इट फुलफिल्स बोथ द क्राइटेरिया ऑफ डिफाइनिंग फीचर। क्लास आपको ये याद रखना है कि डिफाइनिंग फीचर के दोनों क्राइटेरिया पूरे होंगे तो ही वो डिफाइनिंग फीचर बनेगा। एज यू नो सेल इज अ बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ लिविंग ऑर्गेनिज्म तो ऑब्वियसली विदाउट एक्सेप्शन ये आपको सिर्फ लिविंग में देखने मिलेगा एंड इट इज नॉट सीन इन नॉन लिविंग। सो वी कंसिडर सेल्यूलर स्ट्रक्चर एज द डिफाइनिंग फीचर।